बच्चों, इस बाबा को कुछ भिक्षाम दे दो। मैं तुम दोनों की 2 इच्छा पूरी करूंगा। नहीं, पहले हमारी इच्छा पूरी करो, उसके बाद हम कुछ देंगे। मांगो, तुम दोनों की क्या इच्छा है? पर बाबा, मेरे इच्छा पूरा करने के लिए आपके बस के बात नहीं है। ऐसा कौन सा इच्छा है जो मैं पूरा नहीं कर सकता? मांग। अच्छा, मुझे गोरा कर दो। पूरा कर दो? थोड़ा मुश्किल है, लेकिन मैं करके दिखाऊंगा। अरे यार, हम सच में गोरा हो गए। अब बच्चा, तुम्हारी पारी। इसे फिर से काला कर दीजिए। बहुत दोगला बाटे थे।